अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वुपेंग कफ जो है, जिसको काली खांसी के नाम से आप लोग जानते हैं, काली खांसी का एक शॉर्ट वीडियो में मुख्तसर सा एक ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ। एक कम्बिनेशन बेलाडोना 30, एपिकाग 30, एंटमटार्ट 30 और ड्रोस्टा 30। इन तीनों अद्वियात को बराबर मकदार में आपने किसी एक शीशी में मिला के अच्छी तरह से उसको हिला लेना है, मिक्स कर लेना है। और इन तीनों जो चार अद्वियात का जो कम्बिनेशन बन चुका है, इनको 3 मरतबा दिन में आपने, अगर तो आप आधे कप पानी में या आधे गिलास पानी में इसको इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो 7 से 10 कतरे डाल के आप दिन में 3 मरतबा लें। अगर आप डायरेक्टली उसको टंग पे अप्लाई करना चाह रहे हैं तो 1 से 2 कतरे जो हैं दिन में 3 मरतबा बहुत ज़रूरी हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।